अंकल मुझे भी दीजिए ना। पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं, भागो यहाँ से। आज तो कहीं से भी खाना नहीं मिला। अरे मेरा पेट तो दर्द करने लगा, आज तो बहुत ज्यादा खा लिया। चलो इसे कहीं फेंक देता हूँ। दोस्तों आज तो बहुत जोर से भूख लगी है। अरे अंकल ने ये क्या फेंका, अभी देखती हूँ। अरे दोस्तों ये तो केक है, चलो दादा को भी खिला देती हूँ। दादाजी ये देखो क्या लाई हूँ, आप खा लीजिए। दोस्तों कभी भी खाने को वेस्ट नहीं करना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और कमेंट में अपना नाम बता देना।